ईसु नाम वालों के लिए बहुत ही प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। ज़रा ध्यान से सुनिएगा। यदि आपको भी किसी अन्य नाम का रिंगटोन या शायरी बनवाना है तो वीडियो के नीचे अपना नाम लिखकर कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए रिंगटोन को स्टार्ट करते हैं। ईसु जी प्लीज पिक अप द कॉल। आपके नंबर पर किसी का फ़ोन आ रहा है, कृपया करके जल्दी से फ़ोन अटेंड करें। कोई है जो आपसे बात करना चाहता है। मिस्टर ईसु प्लीज पिक अप द कॉल। ईसु जी प्लीज पिक अप द कॉल।